भारत में खेले जा रहे आईसीसी वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम आज अपना दूसरा वार्म अप मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेल रही है। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान वार्म अप मुकाबला राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक दोपहर 1:30 पर शुरू होने जा रहा है। जबकि इस वार्म अप मुकाबले में पाकिस्तान की तरफ से फास्ट बॉलर शाहीन शाह अफरीदी और जारिया मसाज ओपनर फ़खर जमान भी एक्शन में होंगे। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान वार्म अप मुकाबले के दौरान मौसम की बात करें तो मैच के दौरान बारिश के इम्कानात काफ़ी कम हैं और उम्मीद है कि दोनों टीमों के दरमियान कांटेदार मुकाबला देखने को मिलेगा। पाकिस्तानी टीम वर्ल्ड कप में अपना पहला मुकाबला 6 अक्टूबर को नीदरलैंड्स के खिलाफ खेलेगी।